सतीश और आप देख रहे हैं HR टीवी। पाकिस्तान की तरफ से भी मिसाइल दागने की तैयारी पूरी हो चुकी थी। आपको बता चलूं कि जब इंडियन मिसाइल ब्रह्मोस मिसाइल जो मियां चन्नू में आकर गिरा, इसके बाद पाकिस्तान ने तैयारी कर ली थी। इस पर इंडियन मीडिया रिपोर्टिंग कर रहा है कि किस तरह उनकी हवा निकल गई थी। आपको मैं वीडियो क्लिप एक शेयर कर रहा हूं जिसमें इंडियन मीडिया बता रहा है कि किस तरह पाकिस्तान इंडिया पे मिसाइल दागने वाला था। पाकिस्तान से आई एक बड़ी खबर के बारे में आपको बता देते हैं। पाकिस्तान में भारत के मिसाइल गिरने पर अपडेट मिल रही है। भारत पर मिसाइल दागने की तैयारी में था पाकिस्तान। भारत की मिसाइल विवाद पर पलटवार करना चाहता था पाकिस्तान। अफसरों को लगा भारत ने जानबूझकर लॉन्च नहीं की मिसाइल। गड़बड़ी की आशंका पर पाकिस्तान ने नहीं दागी मिसाइल। तो ये एक अपडेट मिल रही है पाकिस्तान से, और इसके ऊपर कल ही संसद में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी सफाई दी और कहा कि टेक्निकल फॉल्ट की वजह से पाकिस्तान में मिसाइल चला गया था, इसके लिए खेद है।